दोस्तों, क्या आपको मालूम है कि वह कौन से पक्षी हैं जो किस्मत वालों के घर पर ही बैठते हैं, और वह व्यक्ति बड़ा भाग्यवान होता है जिसके घर पर यह पक्षी बैठते हैं। घर में सवेरे सवेरे जब उल्लू आकर बैठ जाए तो यह समझ लें कि आपके घर में साक्षात माँ लक्ष्मी आने वाली हैं। माता रानी उल्लू पर सवार होकर आपके घर में निवास करती हैं। ऐसे में उल्लू को गलती से भी भगाना नहीं चाहिए। उल्लू का आना अत्यंत मंगलकारी माना गया है, क्योंकि उल्लू माता लक्ष्मी का वाहन भी माना गया है। लेकिन याद रहे, रात के समय में जब भी उल्लू आता है तो यह अशुभ संदेश लेकर आता है। ऐसे में इसको शुभ नहीं माना जाता। इससे यह पता चलता है कि आपके घर में कर्जा बढ़ने वाला है या फिर आपका पैसा ज्यादा खर्च होने वाला है।